दीर्घ दिनर असह्य गरम जंत्रणा पर अग्नि वर्षार रक्षा मिलवाक जाउछि। आसंता 6 तारिख सारा राज्य में ताती और ग्रीष्म प्रभाव आश्वस्ति मिल। अंपटे गतकाली संध्यारे राज्यर अधिकांश अंचल में कालबैशाखी और सामान्य वर्षा जो तापमात्रा सामान्य ह्रास घटिला। ता सहित बड़ बड़ गछ पड़ी चाल चपर घर उड़ीबा सहित प्राय 6 ରୁ 7 घंटा धरी लाइन ब्रेक लगी। विभिन्न जगार प्राय सबू क्षयक्षति होता कथा सामना को आसुची। अंपटे आसंता 6 तारिख पर ओडिशा रे आउ हिट वेव रहिबो नाही। हिट वेव रे लागिबो ब्रेक। कालबैशाखीर झड़ नहीं पाणीपाग विभाग आगुआ सतर्क सूचना जारी करिछि। वीडियो को गोटे लाइक करनियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करनियंतु, जा द्वारा पाणीपाग को नहीं सटीक खबर आपण माने पाई परिबे। ता सहित आपण मानकर केउ जिल्ला कमेंट कर जणांतु। वर्षा बिजुली घड़घड़ी ता सहित कुआपत्थर वर्षा को आगुआ चेताइछि पाणीपाग विभाग। तेबे गत 24 घंटा मध्य बलांगीर रे 45 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड करा जायछि। ता सहित गंजामर धराकोट रे 29 मिलीमीटर वर्षा होतिबा बेले आसंता काली पई कालबैशाखी झड़ को सतर्कता जारी करी नवरंगपुर, कोरापुट, रायगड़ा, गंजाम, गजपति, कंधमाल जिला को चेतावनी जारी करा जायछि। एवं परवर्ती समय में पश्चिमांचल प्रभाव बढ़िबा सहित प्राय सबु जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी सहित पवनर बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर रही कुआपत्थर वर्षा को नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर बड़ चेतावनी जारी करा जायछि।